दोनों फिंगर पकड़ कर इसे बैग लेना है, फिर इसमें लगाना है नेक्स्ट पर, फिर वापस से लॉक करना है। ये चेन वाइंडिंग होती है, एक सीधी एक उल्टी, 2 टर्न डाल के देखना है, फिर स्टार्ट करना है मशीन को आपको। चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको सभी जानकारी दी जाएगी पंखे के बारे में, मोबाइल के बारे में, बल्ब के बारे में। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। हाथ से घुमाए 3 राउंड, उसके बाद मशीन को स्टार्ट कर दी। ये देखो वायरिंग, बिल्कुल क्लियरिटी वायरिंग, कितनी शानदार वायरिंग हो रही मशीन द्वारा, बहुत शानदार वायरिंग कर रही है। देखो 320 तार होगी। बिना कोई टूटे हुए देख सकते हैं। ये स्टार्टिंग वाइंडिंग है, रनिंग वाइंडिंग है, आपके सामने अभी करके दिखाते हैं।